हाय गाइस, आज हम लोग मिलने वाले सेलेंड्रीना द फॉरेस्ट गेम से। तो गाइस चलो शुरू करते हैं हमारी खतरनाक गेम। तो ये सेलेंड्रीना द फॉरेस्ट, और मैं ये ना सुबह खेल रहा हूँ बिजली में। वॉल्यूम भी बढ़ा दिया, इसका म्यूजिक भी इतना खतरनाक है यार। सो गाइस सॉरी मैं कहीं पे तो हॉट व्हील्स रेसोप पे आ गया तो क्या करूँ, कहाँ गया वो गेम। हाँ यहाँ पे तो फॉरेस्ट का है। फॉरेस्ट खत्म हो गया यहाँ से भी फॉरेस्ट बहुत खतरनाक फॉरेस्ट है। ग्राफिक्स सबसे ज़्यादा स्केरी तो सेलेंड्रीना का फॉरेस्ट है। ये कौन सी जगह है, ये कौन सी हाउस है। देखने दे लोग अभी लाइट आ गया ना, आपको सोना पड़ेगा। अरे अब तो मेरा ये बताओ गाइस, चलो रोटी पानी में निकल बैंक में सीबीएस पासवर्ड शेयरिंग सबसे फेवरेट टॉपिक होता है ऑडिटर्स का। स्कोर सिस्टम, अगर तुम किसी और के लैपटॉप से अपना पासवर्ड डाल के चेक करते हो। अरे यार ये वाला बहुत ज़्यादा स्कैरी है। तो गाइस चलो ग्रैनी खेलते हैं, हमारा तो गाइस का फेवरेट ग्रैनी। मक्खी बहुत आएंगी अंदर। मेरी रिपोर्टिंग को मेल आया आईटी ग्रैनी चैप्टर 2 की फेवरेट, और आप लोगों को बहुत पसंद है ग्रैनी चैप्टर। आईटी वालों को टॉपिक नौकरियां ऑडिट वालों को बचानी होती है ना, दूसरी खानी पड़ेगी ना। अच्छा देखो बॉडी लैंग्वेज देख के देखो लग रहा है अभी वो सोने वाला है। ये देख अब वो अभी सोना हेडेक होने वाला है, बाद में पहले ही बोल दूँ।
So guys, मैं भी यार जा रहा हूँ। अब मैं बस 10 मिनट से देखने वाला हूँ। क्यों? क्योंकि मेरी मम्मी बोल रही है कि मेरा हेडेक होएगा, तो उसको इतना टेंशन है मेरा हेडेक का, तो मैं बस 10 मिनट्स एक गेम प्ले को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो बस 10 मिनट्स में ये गेम प्ले खत्म कर दूँगा। So guys, ये क्या है? ये क्या है? अच्छा, ये पियानो था। हेलीकॉप्टर की नहीं चाहिए। इसके अंदर कुछ नहीं है। डोर लॉक। अंदर ड्रॉवर्स भी होते हैं। ड्रॉवर्स खोलते स्पार्क प्लग मिल गया, और वैसा भी नहीं चाहिए स्पार्क प्लग। गाइस चलो, यहाँ से हम लोग कहाँ पे जाएंगे? ऊपर हमेशा मुझे बोर्ड स्टेप्स नहीं पता, नहीं चाहिए। क्या काफी मिलेगी कटिंग प्लायर्स हमें नहीं चाहिए। नहीं, हमें आज डोर एस्केप करना है, तो डोर एस्केप के लिए कटिंग प्लायर्स रखते हैं। तो भाई चलो, हो गया, जल्दी करो, नहीं तो हेडेक पड़ेगा। भाई चलो काट देते हैं, जाते और यहाँ पे कुछ नहीं। वेपन की हमें नहीं चाहिए अभी, अभी यार कुछ तो मिलना चाहिए। हेलीकॉप्टर मैनुअल नहीं चाहिए हमें। हैंडविल आती है। तो गाइस यहाँ पे हमें अभी से खोलना करते हैं। गाइस अभी भाई इसका प्राणी भी है, प्राणी हमें उसके लिए वेपन के लिए पढ़ाना चाहिए। उसके बाद पक्का पैडलॉक की है उसके साथ। जल्दी जल्दी अपन क्यों उठाते हैं? चलो You want to give that decision, no?
स्टॉप करते हैं। ये भी सुनेगा। और उसने बोला 3 महीने के अंदर की आया। अपना टाइमिंग पे you know why? Because giving you direction, you will realize where the leakage क्या is. करता हूँ? And then accordingly you will take the actions of furniture area. तो जोर से आवाज सुन लिएगा। बहुत बड़ी बात बोल दी ना, मेरे को समझ नहीं आई होगी। आवाज इतना जोर का क्यों है यार? इतना कान में आ रहा गैसोलीन कैन पड़ी है यहाँ पे तो मगर इतना खतरनाक बोल रहा था कि यदि भाई लीकेज इसका पॉइंट गलती बोल रहा है, वो बोल रहा है कि यदि अगर वॉर्डरोब पूरा मार्बल का बना है तो मार्बल का बना है। आज तो इतना मरीन प्लान ले लेना, तेरे को ग्रेनाइट भी डाल देना ऊपर से, डबल प्रोडक्ट पड़ गए प्रोडक्ट भाई मैं तो फुल वाला आदमी, मेरे को एम्पावर काटा वाला कबाड़ काटा वाला उसकी जगह पे फॉर एग्जांपल मेरे पास टाइम नहीं है, उसके लिए तू क्यों लीड करेगा? मेरे पास टाइम नहीं है, मैं खुद के लीड करूंगा। अगर मेरे को लगा ना कि डिले हो रहा है, मैं टेक ओवर कर लूंगा चीजें, मेरी खुद की चीजें बोला। उसने सुना है कल कि आप लोगों ने 1 वीक वेस्ट किया डिसीजन यार। आज का डोर एस्केप इज गॉन रॉन्ग। हर बार ऐसे So guys, चलो बाय बाय, वी मीट नेक्स्ट टाइम।